एक भरतपुर नाम के जंगल में टूनी चिड़िया अपनी बेटी टुनटुनी और सांवरी के साथ रहती थी। टुनटुनी बहुत ज्यादा सुंदर थी और सांवरी थोड़ी सांवली थी। सांवरी के सांवले रंग के कारण टुनटुनी उसको पसंद नहीं करती थी और हमेशा उसके रंग के बारे में उल्टा सीधा बोलती थी। टूनी टुनटुनी को बहुत बार समझाती थी कि वो तुम्हारी छोटी बहन है, उसके साथ प्यार से रहा करो, लेकिन टुनटुनी फिर भी नहीं मानती और वह सांवरी को उल्टा सीधा कहती रहती। एक दिन टूनी टुनटुनी और सांवरी से बोलती है कि घर का राशन खत्म हो गया है, तुम दोनों बहन राशन लेकर आओ। तब टुनटुनी बोलती है कि माँ, मैं इस काली कलूटी के साथ राशन लेने नहीं जाऊंगी। टूनी टुनटुनी को डांटती है और दोनों को राशन लेने के लिए भेज देती है। तब सांवरी और टुनटुनी राशन लेने के लिए चली जाती हैं। धूप बहुत ज्यादा तेज थी। वह दोनों थोड़ी देर एक नारियल के पेड़ के नीचे रुक जाती हैं। तभी सांवरी देखती है कि नारियल के पेड़ से एक बहुत बड़ा नारियल टुनटुनी के ऊपर गिरने वाला था। तब सांवरी टुनटुनी को धक्का दे देती है और नारियल सांवरी के ऊपर गिर जाता है और वह बेहोश हो जाती है। उसके सिर से बहुत सारा खून निकलने लगता है। तब टुनटुनी उसको देखकर घबरा जाती है और टुनटुनी सांवरी को डॉक्टर के पास लेकर जाती है। उसका इलाज शुरू किया जाता है। तब टूनी भी वहां आ जाती है और रोने लगती है। बोलती है, ये मेरी बेटी को क्या हो गया? तभी डॉक्टर टूनी से बोलता है कि सांवरी को खून की जरूरत है, आप कहीं से भी खून का इंतजाम कीजिए। तब टुनटुनी बोलती है कि अपनी बहन को खून मैं दूंगी। टुनटुनी अपना खून सांवरी को दे देती है और थोड़ी देर बाद सांवरी को होश आ जाता है। तब टुनटुनी सांवरी से बोलती है कि बहन, मुझे माफ कर दे, मैंने आज तक हमेशा तेरे रंग का मजाक बनाया है और तूने अपनी जान की परवाह न करते हुए मेरी जान बचाई है। तब सांवरी बोलती है, मुझे माफी मांगने की कोई भी जरूरत नहीं है, बहनों में तो ये सब चलता ही रहता है। तब दोनों एक दूसरे को गले लगाती हैं। कुछ दिन बाद सांवरी भी हॉस्पिटल से घर वापस आ जाती है और अब टुनटुनी भी सांवरी के साथ बहुत ज़्यादा प्यार से रहती है और उसको खुश रखती है और उन दोनों को खुश देखकर टूनी भी बहुत ज़्यादा खुश रहने लगती है।